أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں پیارے سے سارے اہل القرآن؟ الحمدللہ. جب سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سے جوڑا ہے اور اصل میں اس کتاب کے بارے میں سمجھ آئی ہے تو حقیقتاً یہ سمجھ آ گیا کہ ہماری زندگی میں وی ریلی ڈونٹ ہیو اینی تھنگ ٹو کمپلین. جتنی ہماری کمپلینس ہیں، جتنی ہماری پرابلمس ہیں، زیادہ تر خود ساختہ ہیں جو ہم نے اپنے لیے سیلف کریٹ کی ہوئی ہیں یا ہماری سوسائٹی کی کریٹڈ ہیں، اور زیادہ تر اپنے مائنڈ کی ہی کریشن ہے جس میں الجھ کے آج ہم رہ گئے ہیں. کسی نے مجھے یہ کیوں کہہ دیا، اس نے مجھ سے صحیح طرح سے بات نہیں کی، میری شکل ایسی ہے، میری ناک ایسی ہے، میرا جسم ایسا ہے، فلانا بندہ مجھے دیکھ کے ہنسا، فلانا بندہ مجھے دیکھ کے رویا، فلانے بندے نے مجھے اچھا گفٹ نہیں دیا، یا اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا پیسہ روپیہ یا رتبہ نہیں دیا. آلویز کمپلین کمپلین کمپلین. اور جب حقیقتاً انسان غور و فکر کرنا شروع کرتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ کسی کو میٹر ہی نہیں کرتا کہ آپ کیا ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں، جتنا مسئلہ ہمارے اپنے دماغ میں چل رہا ہوتا ہے. اور اللہ کے شکر سے، اس کے کرم سے، جب ہم اس محفل کا حصہ بنے، جب اللہ نے ہمیں سمجھ ہی عقل دی، تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جتنا انسان اللہ کے قریب ہوتا جاتا ہے، اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہوتا جاتا ہے، یہ ساری الجھنیں ختم ہوتی جاتی ہیں. کوئی کیا کہے گا، کوئی کیا سوچتا ہے، کسی نے کیا کہا، یہ میٹر ہی نہیں کرتا. اور سب سے زیادہ میٹر کیا کرتا ہے کہ میرے اللہ کی نظر میں میری حیثیت کی. کیا جب میں اپنے اللہ کے سامنے جاؤں گی تو میں اس قابل ہوں کہ اس کے سامنے کھڑی ہو سکوں گی، اور میرا اللہ مجھے دیکھ کے کیا ایکسپریشنز ہوں گے؟ وہ خوش ہوگا، وہ ناراض ہوگا، ویلکم ہوگا، یا مجھے اتنا ڈر لگے گا کہ اب تو میری شامت آنے والی ہے. یہ احساس انسان کو دنیا سے بالکل علیحدہ کر دیتا ہے. پھر کچھ فرق نہیں پڑتا کہ لوگوں کی نظر میں ہم کیسے نظر آئیں، لوگ ہمیں کیا کہیں، کوئی مجھے جو مرضی کہتے، اور ہم بہت آزاد ہو جاتے ہیں. الحمدللہ، اللہ کی توفیق سے ہم اپنی ماؤں کے بارے میں پڑھ رہے ہیں، امہات المومنین کے بارے میں پڑھ رہے ہیں، اور ایک ایک امہات المومنین کو جب ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں، ہر ذات، ہر ایک امہات کی سیرت ہمارے لیے ایک بہت بڑا نمونہ ہے. آج کی سیرت ہم سب کے لیے بہت زیادہ تدبر کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن اسپیشلی ان بچیوں کے لیے جو بھی ان میرڈ ہیں، جو بھی اپنے لڑکپن میں ہیں، جو آگے بہت سے خواب اپنی آنکھوں میں سجا کے بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے لیے بہت اچھا سی ایک ایگزامپل ہے. جب وہ اس پہ غور و فکر کریں گی تو انشاءاللہ ان کے لیے بہت سے لرننگ پوائنٹس ہوں گے. اللہ کے نام سے آج کی نشست کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربی زدنا علما، ربی زدنا علما، ربی زدنا علما. اللہم فقہنا فی الدین، اللہم الہمنی رشدی وعائزنی من شر نفسی، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. آمين يا رب العالمين. آج ہم اپنی بہت ہی پیاری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں پڑھیں گے. یہ میرے لیے بہت خوش قسمتی ہے، بہت مسرت کی بات ہے کہ ہم ان کے بارے میں بات کریں گے، اور یہ ایک بہت پراؤڈ مومنٹ ہے. اور آپ لوگوں کے لیے بھی بہت خوش قسمتی ہے کہ آج آپ ان کے بارے میں جانیں گے.
कि हमारी माँ कैसी थी, वो क्या करती थी, उनका नाम कैसे पड़ा, उनके नाम का मतलब क्या है। नाम आयशा बिनते अबू बकर। आयशा का मतलब है जिंदगी वाली, लंबी उम्र वाली, हया वाली। जब मैंने इसके मतलब को देखा तो मैंने कहा हमारे कल्चर में बहुत कॉमन है कि बहुत सी बच्चियों के नाम आयशा होते हैं, और अगर उन्हें पता चल जाए कि उनका नाम किसके नाम पे है, हया वाली, हिजाब को पसंद करने वाली, वो हमारी माँ, जो कि अगर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया था और उनके साथ हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो को जब दफनाया गया तो जाती थी, तो फिर भी पर्दा करके जाती थी, आम घर के कपड़ों में नहीं जाती थी, इतनी शर्म का, इतनी हया का पैकर थी। और आज इतने खूबसूरत के नाम वाली उनकी बेटियां क्या क्या कर रही हैं। उनका लकब था सदीका, बाज रिवायात में हुमैरा भी आता है, हुमैरा हमरा से निकला है, इसका मतलब होता है द लिटिल रेड वन। उनकी रंगत में बहुत सुर्खी थी, और सुर्खी हमेशा सफेद रंगत में ज्यादा प्रोमिनेंट होती है, और हमें इससे पता चलता है कि वो उनका रंग गोरा था और उनकी रंगत में सुर्खी थी। उनकी कुनियत उम्मे अब्दुल्ला थी, उनके नाम के साथ ये टाइटल लगा हुआ था। कुनियत ज्यादातर औलाद के नामों के पे बेस्ड होती थी, लेकिन जरूरी नहीं था, कोई भी क्वालिटी के बेस पे भी हो सकती थी, जैसे सदीका भी उनको कहा जाता था। इनकी औलाद नहीं थी, और बड़ी छोटी उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी शादी हो गई थी। इनके वालिद का नाम क्या था? हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो। हम लोग सब जानते हैं और इनके नाम से हम बहुत वाकिफ हैं, और हम ये भी जानते हैं फौरन हमारे जहन में उनका इमेज आता है। कोई इस सेशन में मौजूद है जो ये जानता हो कि हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो का असल नाम क्या था? हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला, अबू बकर उनकी कुनियत थी, उनका असल नाम था अब्दुल्ला बिन अबू कहाफा। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो का असल नाम क्या था? अब्दुल्ला। और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीबी दोस्त, गमखौर और साथी थे। हमेशा हमने जब सीरत पढ़ी थी हमने देखा कि उन्होंने उनका बहुत ख्याल रखा। इनका सिलसिला नस्ब काब बिन मुर्रा पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब से जा मिलता था। हजरत आयशा का नस्ब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नस्ब से जाके मिलता था। हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को कौन नहीं जानता, बहुत पाकीजा फितरत, सलीमुल तबा शख्स थे। दौरियत जाहलियत में भी, जब जाहलियत का दौर था, जब लोग बुतों की पूजा करते थे, जब शराब नोशी आम थी, जब औरत को लोंडी समझा जाता था, तब भी कभी उन्होंने बुतों को सजदा नहीं किया था, और ना कभी जिना के करीब गए थे। इनकी वालिदा उम्मे रुमान, रुमान कहते हैं अनार को, जिससे हमें पता चलता है उनकी अम्मी भी गोरी चिट्टी, जिसको हम कहते हैं अपने वर्ड्स में कि बड़ी फेयर सी होंगी, बड़ी गोरी सी होंगी, इसीलिए अनार से उनको मिलाया गया। हजरत उम्मे रुमान रजी अल्लाह ताला अनहा आयशा रजी अल्लाह ताला अनहा की माँ थी। इनका नाम था जैनब। हजरत अबू बकर का नाम क्या था? अब्दुल्ला। और अम्मी का नाम क्या था? जैनब। लेकिन उनका लकब था अबू बकर वालिद का, और माँ का लकब था उम्मे रुमान। इनकी पहले शादी हुई भी थी इनकी वालिदा की, जिनके पहले शोहर का नाम था अब्दुल्ला बिन हारिस अल अजदी। इनका इंतकाल होने के बाद हजरत अबू बकर से इनकी शादी हुई थी, और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अनहो की भी पहले शादी हुई थी, और उनकी बीवी का नाम था कुतैला बिनते अबुल उजा, और उनसे उनकी बेटी थी अस्मा। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अनहो और हजरत उमर रुमान रजी अल्लाह ताला अनहा से दो औलादे थी, एक बेटे थे हजरत अब्दुल रहमान और हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हुमा। दो बच्चे किससे थे? हजरत उमे रुमान से, ठीक है। इनसे दो बच्चे थे, एक बेटा जिसका नाम क्या था? अब्दुल रहमान, और बेटी का नाम था हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा। हजरत उमे रुमान पहली वो खातून थी और उन साबिकूनुल अव्वलून में थी जिन्होंने इस्लाम आते ही फौरन कबूल कर लिया, और हमेशा हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ खड़ी थी। और जैसे कि हम जानते हैं कि घर की औरत किसी भी फॉर्म में, चाहे बेटी हो, चाहे बीवी हो, चाहे बहन हो, जब तक घर के मर्दों का साथ नहीं देती तो क्या एक्टिवली मर्द फंक्शन कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना। वो कुछ कुर्बानियां देंगी,
तभी तो मर्द जाके दीन का काम है, दुनिया का काम है, जिस तरह का भी काम है उसमें साथ की बहुत सख्त जरूरत होती है। तो ऐसे ही वो उनका साथ देती थी। हजरत उमे रुमान रजी अल्लाह ताला अनहा जो थी वो अपने शोहर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अनहो के साथ हमेशा खड़ी रही हर गम में हर मुश्किल में, यहाँ तक कि सन 6 हिजरी में वो इस दुनिया से कूच कर गई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इन्हें कब्र में उतारा और उतारते हुए दुआए मगफरत की और फरमाया, ए अल्लाह, उमे रुमान ने तेरी राह में अल्लाह और रसूल की खातिर जो मुशक्कतें उठाई हैं इनसे तू आगाह है। आज एक बहुत कॉमन मसला और एक बहुत कॉमन जुमला कहते हैं कि तुम्हें नहीं पता मेरे पे कितनी मुश्किलें गुजरी हैं। हर बंदे को अपना आप ज्यादा बेचारा लगता है और दूसरे की मसला कोई मसला लगता ही नहीं, ऐसा है ना? लेकिन हम सबके मसले सबसे ज्यादा कौन जानता है? और अगर वाकई इस बात का एहसास हो जाए ना कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, और ये मैंने प्रैक्टिकली ऑब्जर्व किया है, जब मुझे इस बात का एहसास नहीं था तो गुनाह करना मेरे लिए बड़ा आसान था। अब जब ये एहसास होता है ना तो गुनाह का ख्याल भी आता, तो सबसे पहले थॉट क्या आती है कि कोई तो देखे ना देखे अल्लाह तो देख रहा है। और एक दिन है जब मैंने सब उसके हुजूर हाजिर होना है और सब कुछ मेरा कत्था छिट्टा अल्लाह सबके सामने ले, और ये वो एहसास है जो इंसान को तकवा देता है। उन्होंने अपने शोहर का इतना साथ दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए दुआ फरमा रहे हैं, तो सोचिए कि कैसा करेक्टर होगा उनका। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला की ये खसूसियत है कि ये इन्होंने जहालियत का दौर देखा ही नहीं। जब ये पैदा हुई तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो और हजरत उमर रुमान रजी अल्लाह तआला अन्हा दोनों इस्लाम कबूल कर चुके। इन्होंने वो जहालियत के दौर, वो बुत परस्ती का दौर, वो जाहिल किस्म के रिवाज देखे ही नहीं है, जिससे हमें पता चलता है कि शुरू से ही इनका कल्बे सलीम था, शुरू से ही इनकी रुगबत सही थी, ये सही डायरेक्शन में जा रही थी। और सोच के कितना मजा आता है कि इसके घराने में परवरिश पा रही है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, जिनको सदीक का लकब इसलिए मिला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ब्लाइंडली ट्रस्ट करके वो कहते थे जो वो कह रहे हैं वो सही है। और उनकी अम्मी भी कितनी लेडी ऐसी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआएं मगफरत की, तो उनकी सोचे तरबियत कैसी होगी। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश ईमान और अमल से मामूर घराने में बासत नबूवत के 4 साल बाद, या बाज अकवाल में आता है कि 5 साल बाद, यानी कि जब नबूवत आ चुकी थी उसके 4 या 5 साल बाद मक्का मुकरमा में वो पैदा हुई। तरबियत मुसलमान माँ बाप के हाथों हुई, इस्लामी माहौल में हुई, वहां पे रहते हुए भी जब इतना जुल्म था सितम था और हर तरफ बुत थे और खाना काबा में 313 बुत पड़े हुए थे, शराब नोशी आम थी, जिना आम था, हर गलत काम रिवाज उस वक्त हो रहा था, लेकिन उनकी तरबियत इस्लामी घराने में, और उनके पेरेंट्स स्ट्रिक्ट पेरेंट्स थे। आज के ना सख्ती ना किया करें, बच्चों के दिल परेशान हो जाते हैं, हाय बेचारे बच्चे। उस जमाने में उन्होंने स्ट्रिक्टनेस से उनकी अगर परवरिश ना की होती तो वो इंडल्ज ना होते सोसाइटी से, तो उनकी परवरिश जरा सख्त माहौल में ही हुई थी। उन्होंने अपने घर में मुशरिकाना अकायद कभी नहीं देखे थे। हजरत आयशा ने खुद बयान फरमाती हैं, जब से मैंने होश संभाला अपने वालिदैन को दीने इस्लाम पे चलता हुआ पाया, शुरू से ही उन्होंने दीने इस्लाम पे चलता हुआ पाया। और अरब में हम एक बहुत ज्यादा मशहूर कल्चर देखते हैं कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी रजात के लिए, रजाई माएं होती हैं, रजाई भाई बहन होते हैं, तो दूसरे को सौंप दिया जाता है। तो इनकी रजात जो थी वो वायल की बीवी ने की थी, वायल की बीवी ने इनको दूध पिलाया था। हजरत आयशा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े प्यार से मोहब्बत से कभी कभी आयश कहा करते थे, कभी कहते थे बिंतुल सदीक, कभी हुमैरा कहकर पुकारते थे। सदीका भी आपका लकब था, और अल्लाह का दिया गया लकब क्या है? उम्मुल मोमिनीन, तमाम उम्मत की माँ। एज बहुत कम थी और बचपन से ही उन्हें इतनी ब्लेसिंग्स मिल चुकी थी। अभी हम उनकी देखेंगे कि कैसे उनकी तरबियत हुई और कितने जबरदस्त तरीके से उन्होंने आगे चीजें लेके की। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अनहा बयान करती हैं कि एक रोज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया, ए आयश, जिब्राइल तुमको सलाम कह रहे हैं। ये बुखारी की रिवायत है। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि जब ये आयत करीमा नाजिल हुई, कौन सी आयत?
वो लोग जो कुछ भी अमाल कर लेते हैं लेकिन इनके दिल खौफ ज्यादा रहते हैं। तो मैंने पूछा कि डरने वाले कौन हैं? वो जो शराब पीते हैं, बदकारियां करते हैं, चोरियां करते हैं। हमारे जहन में भी ये आता है ना कि डर किसको लगता है? जो गलत काम करता है, जो चोरी करता है, या जो जिना करता है, या जो बेपर्दा होके फिरता है, जो किसी का हक मारता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं ए सदीक की बेटी, बल्कि ये वो लोग हैं जो नमाज पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, सदका खैरात करते हैं, लेकिन डरते रहते हैं कि ये अमाल ना मकबूल ना ठहरे। एक सच्चा मुसलमान, एक पक्का मुसलमान अच्छे अमल करने के बाद भी डरता रहता है, क्योंकि वो तो सिर्फ उसकी एक कोशिश है, आगे कबूल हो रहा है नहीं हो रहा, अल्लाह के यहाँ उसका क्या मकाम है ये तो मेरा अल्लाह ही जानता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती है कि एक बार हबशा के लोग मस्जिद में खेल रहे थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए हुमैरा, क्या तुम ये खेल देखना चाहती हो? जैसे देख रहे होते हैं ना बच्चे, तो कहते हैं तुम देखना चाहती हो, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनका रिलेशनशिप इतना फ्रेंडली था कि तुम देखना चाहती हो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ, तुम खेलना चाहती हो, मैं तुम्हारे साथ खेलता हूँ। आज जो ये बना दिया गया कि अगर हम इस्लाम को फॉलो करेंगे, रिलीजन को फॉलो करेंगे, तो हम रिजिड हो जाएंगे, सख्त हो जाएंगे, हर बात पे नो नो करेंगे, हंसना तो भूल जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ दौड़ लगाते थे, खेलते थे, और जब वो खेल रही होती थी उस जमाने की गुड़ियों से, खिलौनों से, तो एक दफा किसी ने, सहाबी ने मना, उन्होंने कहा मत मना करो उसको, उसको खेलने। हमारे लिए क्या, हर बंदे की नेचर फर्क होती है। हमने हजरत खदीजा के बारे में पढ़ा कि वो शुरू से सोबर थी, सीरियस थी, इतना बोलती नहीं थी। हजरत आयशा की नेचर में आपको चंचलपन नजर आएगा, चंचल थी, खेल कूद पसंद था, मजाक करती थी और हंसी मजाक को बहुत इंडल्ज रहती थी। अल्लाह ने ज़ौजात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोमिनों की माँ होने का लकब इनायत फरमाया, और पैगंबर की बीवियां मोमिनों की माएँ हैं, तो बड़े प्राउडली हम कह सकते हैं हमारी माँ इतनी अच्छी है, हमारी माएँ इतनी अच्छी हैं। तो अगर हम हकीकतन कहते हैं कि हम मुसलमान हैं और हकीकतन मानते हैं कि अगर हम उनकी बेटियां हैं तो हमें कैसा होना चाहिए? बापरदा, बाकिरदार, मुखलिस, इल्म वाला, फहम वाला। कहते हैं ना, जैसी माँ वैसी बेटी। और जब मैं ये पढ़ रही थी ना तो मुझे खुद पे बड़ी बड़ी शर्म आ रही। बहुत सी ऐसी चीजें जो भी मेरे अंदर नहीं है, बहुत सी ऐसी चीजें जो मुझे पता नहीं थी, बहुत सी ऐसी चीजें जो मैंने फॉलो ही नहीं की। क्यों मुझे पहले नहीं पता थी, या क्यों मुझे पहले नहीं बताई गई? जब मुझे बताया जाता कि मेरी माँ ऐसी है, तो हो सकता है कि जो बहुत से जहालियत के काम हम करते रहे हम ना करते। आज आपने इनको कैसे देना है? अपनी माँ की तरह। और फिर जितनी क्वालिटीज हम देखेंगे, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे अपने अंदर पैदा करने की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफा हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा आई और उन्होंने फरमाया, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी सहेलियों की कुनियतें हैं, कुनियत जो रखते थे, लिहाजा मेरी भी कुनियत रख दी। अब उनकी औलाद तो नहीं थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो उन्होंने कहा मेरी भी कुनियत रख दीजिए। अब देखिए ना, इसमें बात में भी कितनी भोलापन, मिठास, कि अब नहीं है उनके भाई, मेरी भी कुनियत रख दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी बहन अस्मा के बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर की जानिब अपनी निस्बत करते हुए अपनी कुनियत उम्मे अब्दुल्ला रख लो। लिहाजा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा इसी कुनियत से पुकारी जाती थी, यहाँ तक कि इस दार फानी से कूच कर गई। हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा उनकी बहन थी, सगी बहन थी, उनके वालिद सेम थे लेकिन माए डिफरेंट थी। अंस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, आयशा की फजीलत औरतों पर ऐसे है जैसे कि शरीर की फजीलत और खानों पे है। बुखारी की रिवायत है। यानी बहुत, इस एग्जाम्पल के थ्रू समझा रही हूँ कि बहुत से खाने पड़े हों लेकिन उसमें आपका फेवरेट खाना पड़ा हो, तो सारे खाने अच्छे हैं लेकिन वो जो फेवरेट आपका खाना है वो कितना महबूब होगा। तो कह रहे हैं कि सारों की फजीलत है लेकिन उनकी फजीलत थोड़ी सी ज्यादा है। हजरत अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, सबसे ज्यादा मोहब्बत आपको किस से है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा से। मैंने पूछा, और मर्दों में? फरमाया, इसके बाप से, यानी सदीका और सदीक। तो कितने क्लोज है ये फैमिली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के माँ से भी मोहब्बत, उनकी मगफिरत की दुआ कर रहे हैं, बाप से भी इतनी दोस्ती और इतनी मोहब्बत, और बेटी से भी एक्सट्रीम लेवल की मोहब्बत।
उर्वा रहमतुल्ला बयान करते हैं कि सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे भेजने में हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की बारी का इंतजार किया करते थे। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि मेरी सोकने सब उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास गई और इनसे कहा, अल्लाह की कसम, लोग अपने तोहफे जान बूझ कर इस दिन भेजते हैं जिस दिन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की बारी होती है। हम आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की तरह अपने लिए भी फायदा चाहती हैं, इसे तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहो कि आप लोगों से कह दें कि जिस दिन भी बीवी के पास हो उस दिन जिसकी भी बारी हो इस घर में तोहफे भेज दिया करें। हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान की। अब जरा सुनिए, औरतें हैं ना, अच्छा थोड़ी लगता कि अटेंशन एक को मिले और ज्यादा हो और इतनी उसमें। तो उन्होंने कहा, भाई ये जानबूझ के ना उसी दिन तोहफे भेजते हैं जब हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर में होते हैं। शिकायत लगाई हजरत उम्मे सलमा को आगे, किया आप जाएं, आप बात करें, आप बात करें कि ये ऐसे कह रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ भी जवाब ना दिया। उन्होंने दोबारा अर्ज किया, फिर भी जवाब ना दिया। फिर तीसरी बार अर्ज किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे सलमा, आयशा के बारे में मुझको ना सताओ। कहते हैं ना, मोहब्बत नेचुरली होती है और अल्लाह ताला हर इंसान के दिल में किसी इंसान के लिए अल्लाह मोहब्बत डालता है और मोहब्बत बढ़ाता भी है और कम भी कर देता है। तो ऐसी मोहब्बत अल्लाह ने डाली थी, पहले वो चुप रहे, उन्होंने जवाब नहीं दिया। इसका मतलब था वो जवाब देना नहीं चाहते थे, किसी की दिल आजारी तो कभी नहीं करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर भी चुप रहे, दूसरी दफा भी चुप रहे, तीसरी दफा जब उन्होंने कहा तो क्या ना, उसके बारे में मुझे ना सताओ, अल्लाह की कसम तुम में से किसी बीवी के लिहाफ में मुझ पर वही नाजिल नहीं होती। हाँ, आयशा का मकाम ये है कि इनके लिहाफ में वही नाजिल होती है। अल्लाह, कितनी पाक थी, कितनी साफ थी मेरी और आपकी माँ, उनके लिहाफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते थे और वही नाजिल हो जाएगा। तो कितना आला मकाम था उनका। आयशा रजी अल्लाह अन्हा बयान करती है, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बीवियों में से कौन जन्नत में होंगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन तुम उन्हीं में से होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आया, क्या तुम्हें पसंद नहीं कि तुम दुनिया और आखिरत में भी मेरी बीवी हो? आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा गोया हुई, क्यों नहीं ए अल्लाह के रसूल? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम दुनिया में और आखिरत में भी मेरी बीवी हो। कैसे शादी हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहले शादी किससे हुई थी? हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा से। उसके बाद हमने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में जब तक हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा रही, उनकी दूसरी शादी हुई थी? नहीं हुई थी। जब उनकी वफात हो गई तो फिर उनकी शादी किससे हुई थी? और बाज रिवायात में आता है कि इन दोनों के, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत सौदा रजी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह आगे पीछे ही हुआ था। जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा गई, जिन्होंने पूरे घर का निजाम, हर तरह की चीजें संभाली हुई थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अफसरदा हो गए, इतने अफसरदा हो गए कि बहुत महीने गुजर गए और मुस्कुराए भी नहीं। उस वक्त एक सहाबी थे हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रजी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी बीवी हजरत खौला बिनते हकीम रजी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, आप दूसरा निकाह कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किससे? हजरत खौला ने कहा, बेवा और कुंवारी दोनों तरह की लड़कियां मौजूद हैं, जिसको आप पसंद फरमाएंगे इनसे आपका निकाह कर दिया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, वो कौन है? आज जो कहा जाता है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी शादियां की, हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि जब हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा से उनका निकाह हुआ, तभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अप्रोच किया था, नहीं वो तो आंख उठा के देखते भी नहीं थे। और अभी भी जब जरूरत भी, निजाम संभालने वाला कोई नहीं था, तब भी एक औरत मशवरा दे दी कि प्लीज शादी कर ले। अगर वो औरतों को देखते होते या इंटरेस्टेड होते तो खुद कहते ना कि मेरी शादी यहाँ कराओ, हालांकि ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं था। आप निकाह कर ले। तो उन्होंने कहा, कौन है? खौला ने कहा, बेवा तो सौदा बिनते जमा है और कुंवारी अबू बकर की लड़की आयशा। इरशाद हुआ, बेहतर है तुम इनसे निस्बते गुफ्तगु करो, यानी जाओ और मेरा पैगाम पहुंचाओ। इसके बाद हमने देखा कैसे वो हजरत सौदा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर गई। अब देखते हैं कि जब वो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर गई तो क्या हुआ। खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी पाकर पहले अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर आई। घर पर उमे रोमान कौन थी? हजरत आयशा की वालिदा, वो मौजूद थी। इनसे कहा, अल्लाह अज़्ज़वजल ने तुम्हारे लिए ऊपर से खैर व बरकत की बारिश बरसाई है।
हजरत उमर रुमान रजी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, वो क्या? कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे आपकी बेटी आयशा को पैगाम देने के लिए भेजा है। हजरत उमर रुमान रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, मेरी भी यही आरजू है, थोड़ा ठहरो यहाँ तक के अबू बकर आ जाए। अब एक और औरत का कैरेक्टर चेक करिए, इतना जबरदस्त प्रपोजल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्रपोजल आया, वो चाहती भी थी, क्या उन्होंने फौरन कह दिया हाँ हाँ कर दो मियाँ की कौन सुनता है, नहीं किया ना, क्या कहा, मेरी ख्वाहिश तो यही है लेकिन रुक जाओ, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को आ लेने दो। हमारे लिए कितना बड़ा पॉइंट है, कोई ऐसा ऐसा काम हो जाए कि आपका दिल कर रहा है कि ये हो ही जाए, लेकिन क्या मियाँ की इजाजत के बगैर हमें करना चाहिए? लेकिन क्या हम करते हैं? करते हैं, हम कर लेते हैं, हम कहते हैं नहीं नहीं हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, हम उसको इंपॉर्टेंस नहीं देते, हम उसको वो इज्जत नहीं देते जो होती है। और यहाँ पे वो हमें क्या सिखा रही है कि उनको आ लेने दो। हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अनहो जब आए, उनसे तज़किरा किया, वो बोले, खौला, आयशा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भतीजी है। भतीजी कैसे? मुंह बोले भाई थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कौन? हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अनहो। और हमने पढ़ा है कि मुंह बोले रिश्ते मैटर नहीं करते, लेकिन उस वक्त करते थे। उस वक्त मुंह बोला जो भाई होता था वो हकीकी भाई रखता था, उसे निकाह नहीं हो सकता था। जैसे आगे जाके आप पढ़ेंगे कि मुंह बोले बेटे की बीवी से निकाह हो सकता था, नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनसे शादी में ये हिकमत भी थी कि ये मुंह बोले भाई की बेटी से निकाह नहीं हो सकता, ये रस्म टूट गई। आपने इस निकाह, आपसे इनका निकाह कैसे हो सकता है? खौला ने आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के पास गई, उनसे पूछा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर मेरे दीनी भाई हैं और इस किस्म के भाइयों की औलाद से निकाह जायज है। यहाँ पे दो बड़े इंपॉर्टेंट नुकते हैं। आज हम कहते हैं ना, ये मेरे बेटे जैसा है, ये मेरे भाई जैसा है, ये मेरा भाई है, जो हकीकी भाई नहीं होता। आपका भाई होता है वो इस्लामी तौर पे, तो वो फिर आपका क्या बन जाता है? महरम ना महरम, मैं ना महरम से पर्दा करना चाहिए, हम करते हैं। ये मेरे भाई जैसा है, इस्लाम में जैसे वाला लफ्ज की कोई अहमियत नहीं है। असली भाई कौन है? जो आपकी मां ने पैदा किया, वो आपका भाई है। लेकिन भाई जैसा, बाप जैसा, बेटे जैसा कोई हो सकता है? और अगर आप ओवरऑल सोसाइटी में निगाह दौड़ाएं तो सारा जो सोसाइटी में गंद फैला हुआ है ज्यादातर इन्हीं वजह से फैला हुआ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि वो मेरे दीनी भाई हैं, इनसे निकाह में कोई कबाहत नहीं। और एक क्या रस्म टूटी कि जो मुंह बोले भाई हैं उनके बच्चों से निकाह हो सकते हैं। उसके बाद तब अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, मैंने कभी कोई वादा खिलाफी नहीं की है। एक बार मौतम बिन अदी से अपने बेटे जुबैर से आयशा की शादी के मुतल्लिक कहा था। अब एक और पॉइंट बड़े गौर से समझिएगा, जो लोग कहते हैं ना कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत छोटी थी, 6 साल की उम्र में उनका निकाह हुआ था, 9 साल की उम्र में उनकी रुखसती हुई थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्ता आने से पहले इंगेज्ड थी वो, यानी कि उस सोसाइटी में अर्ली मैरिजेस करना कोई बड़ी बात थी? कोई बड़ी बात भी नहीं थी, और इसमें कोई कबाहत नहीं थी क्योंकि इससे पहले उनकी मंगनी हुई भी थी। और जो ये वाला एक्सक्यूज कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी छोटी उम्र की लड़की से शादी कर ली, वो तो पहले से इंगेज थी, क्योंकि उस जमाने में क्या होता था कि बच्ची पैदा होती थी तो उस वक्त भी कई दफा निकाह कर देते थे, कई दफा उसके नाम कर देते थे या कर देते, इस तरह इंगेजमेंट होती थी। दूसरी बात है, अरब जो जहां पे डेजर्ट है वो गर्म इलाका है, वहां की बच्चियां बहुत जल्दी प्यूबर्टी पे पहुंचती, बहुत जल्दी जवान होती हैं, इसीलिए उनकी शादी बहुत जल्दी हो जाती है। इस्लाम में शादी का ताल्लुक उम्र से है या प्यूबर्टी की एज से है? हैज की उम्र से, हैज की उम्र से है। जब औरत को हैज होता है तो वो क्या हमें अल्लाह ताला की तरफ से पता चल जाता है, ये बालिग होगी। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मैंने कभी कोई वादा खिलाफी नहीं की, यानी कि उन्होंने वादा पहले से किया हुआ था। मौतम बिन अदी ने अपने बेटे जुबैर से आयशा की शादी से मुतल्लिक कहा है, मुझे इनसे दरियाफ्त कर लेना चाहिए। अब देखिए, चाहते वो भी थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उन्होंने ये तो नहीं कहा मेरी बेटी छोटी है, उन्होंने उम्र की तो बात ही नहीं की, बात क्या की है कि अभी वो, मैंने एक दफा बात की थी उनसे, मैंने जबान दी थी और मैंने कभी वादा खिलाफी नहीं की, तो पहले मैं उनसे क्लियर कर लेता हूँ फिर मैं देखता हूँ कि आगे क्या करना है।
उसके बाद चुनाचे अबू बकर रजी ताला अनहो मौतम बिन अदी के पास आए और कहा, जुबैर से आयशा की शादी के बारे में आप क्या कहते हैं? मौतम ने अपनी बीवी से पूछा, चूंकि अभी मौतम का घराना इस्लाम से सरफराज नहीं हुआ था, यानी वो भी मुशरिक थे, इसलिए उनकी बीवी ने कहा, अगर ये लड़की हमारे घर में आई तो हमारा बच्चा बददीन हो जाएगा। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हों ने मौतम से कहा, तुम क्या कहते हो, क्या वही जो उम्मे जुबैर कह रही हैं? हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हों लौटे और खौला रजी अल्लाह ताला अन्हों से कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहो कि वो आकर निकाह कर लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हों ने अपनी बेटी उकदे निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर दिया। इस वक्त हजरत आयशा की उम्र 6 बरस थी। आप लोगों के जहन में क्लियर हुआ कि इससे पहले वो इंगेज थी और जब प्रपोजल गया तो उन्होंने ये नहीं कि उम्र नहीं है शादी की, उन्होंने कहा कि मैंने वादा किया हुआ है, मैं पहले देख लूं। इसका मतलब है कि उस वक्त बच्चियां बहुत जल्दी जवान हो जाती थी। दूसरा रीजन, उस वक्त लोगों की उम्रें छोटी होती थी और बहुत जल्दी वो फौत होते थे, इसलिए वो शादियां बहुत जल्दी कर देते। अहदीस में वारिद है कि निकाह से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा था कि एक फरिश्ता रेशम के कपड़े में लपेट कर आपके सामने कोई चीज पेश कर रहा है। पूछा, क्या है? फरिश्ते ने जवाब दिया कि आपकी बीवी है। आपने खोल कर देखा तो आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा थी। अल्लाह अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या ये डिसीजन खुद किया है? किसने किया उनके लिए? अल्लाह ने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से शादी हिजरत से 3 साल पहले शवाल के महीने में की। एक और जो रिवायत टूटी, शिवाल के महीने को लोग कहते थे कि ये बुरा महीना है, जैसे नाउज़ुबिल्लाह भी कहते हैं कि सफर का महीना मनहूस है, ऐसी कोई हकीकत। तो इस बिदअत को भी तोड़ा गया कि इनकी शादी शवाल के महीने में हुई और हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा अक्सर कहती थी कि शवाल के महीने में शादी करो क्योंकि मैंने अपनी शादी से बाबरकत शादी कोई नहीं देखी। इससे एक रिवायत ये टूटी कि मुंह बोले भाई के बच्चों से शादी हो सकती है, दूसरा क्या, कोई महीना मनहूस नहीं होता। ये हमने सेल्फ इम्प्लीमेंटेड बातें हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे शादी की, इस वक्त मेरी उम्र 6 बरस थी और मेरे साथ शबे जवाफ मनाया, इस वक्त मेरी उम्र 9 बरस की थी, यानी रुखसती इनकी लेट हुई थी। शादी उनकी 6 निकाह उनका हो गया था जब वो 6 ईयर्स की थी और रुखसती कब हुई थी, जब वो 9 ईयर्स की, जब वो मिच्योर हो गई थी, जब उन्हें पता था कि बीवी क्या होती है, बीवी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होती हैं। मेहर क्या था उनका? अब क्या होगा, बड़ा ग्रैंड सा मेहर होगा, है ना? हजरत बकर सदी की बेटी, हजरत बकर कितने रिच थे, लोगों को ऐसे ऐसे पैसे दे देते थे, इतनी हेल्प, तो कितना मेहर लिखवाया होगा, सब कुछ नाम करवा लिया होगा। अब जरा गौर करिएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा को मेहर कितना दिया। इसमें बहुत सी डिफरेंट रिवायात हैं लेकिन ज्यादा जो उल्मा हैं वो इस पे मुत्तफिक हैं कि अजवाजे मुतहरात को जो मेहर दिया गया था वो ज्यादातर 12 उकिये और निसफ उकिये था, जो 500 दिरहम था, जो एक बहुत एवरेज मेहर होता था। अब ये सुनिएगा, उमर बिन खताब रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, खबरदार औरतों के मेहर में गुल्फ से काम ना लो। गुल्फ क्या होता है? हद से ना बढ़ो। अगर ये दुनिया में बायसे इज्जत और अल्लाह के यहाँ तकवा होता, यानी हक मेहर अगर किसी का ज्यादा होना उसकी इज्जत की निशानदेही होता या इस बात की निशानदेही होता कि अल्लाह के नजदीक वो कितना मुत्तकी है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम सबसे ज्यादा इसके हकदार होते। मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक कोई ऐसी खबर नहीं मिली कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना निकाह या अपनी बेटियों का निकाह 12 उकिये से ज्यादा मेहर पर किया हो। आज हमने क्या किया है? आज आपने ये नहीं देखा एंड टाइम पे रिश्ते टूट जाते हैं, शादियां टूट जाती है, निकाह होते होते कार नाम करा, मेरी बेटी ने कार नाम करा, मैं नहीं कर सकता, होता है कि नहीं? 50,000 रुपया खर्चा लिखो महीने का, चाहे खुद 5 रुपये भी ना देते हो, और एंड टाइम पे क्या होता है, रिश्ते टूट जाते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियों से हमें क्या पता चलता है? बहुत ज्यादा भी दिया गया लेकिन वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं दिया, उनके चचा ने दिया, लेकिन एक एवरेज रेशो रख दी गई, क्योंकि इससे कोई इज्जत का मैयार या शादी कितनी चलेगी इस बात की कोई गारंटी नहीं है। महाजरीन जब हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुंचे तो मदीना की आबो हवा इन्हें रास ना आई। जब हजरत आयशा हिजरत करके मदीना आईं तो बहुत सख्त बीमार हो गईं।
उनमें आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा भी थी। सख्त बुखार की वजह से इनके सर के बाल गिर गए। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा खुद बयान करती है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब मेरा निकाह हुआ तो मेरी उम्र 6 साल की थी। फिर हम मदीना हिजरत करके आए और बनु हारिस बिन खिजरज के यहाँ कयाम किया। यहाँ आकर मुझे बुखार चढ़ा और मेरे बाल झड़ गए, फिर मोंडों तक बाल खूब घने हुए। इससे क्या पता चलता है? हर किस्म की फिजिकल चेंजेस, हर किस्म की चेंजेस उन्होंने बर्दाश्त की हैं। वो इंसान थे, उन पे भी सख्ती आती थी। इतनी बीमार हुई कि बाल गिर गए। कितना डिप्रेशन होता है औरतों को, बाल कम हो रहे होते हैं। हम सब है ना, बाल कम होते कितना, गिर गए फिर आ गए। और ये हमें क्यों बताया जा रहा है? क्योंकि वो ह्यूमन बींग्स थे, वो इंसान थे, उन पे भी सब कुछ चलता था। अब उनकी रुखसती कब हुई? रुखसती के लिए बड़ा अहतमाम हुआ होगा, है ना? सही तरह लोग खड़े होंगे, फूल फेंक रहे होंगे, रुखसती होने वाली है, उनके लिए स्पेशल जो है जोड़े का इंतजाम हुआ होगा। ऐसे हुआ होगा ना, जो आजकल होता है तमाशा सारा, पूरा फ्लोर सजा होगा, पूरी मार्की सजी होगी और सारे अरबी खड़े हो गए होंगे, डफ लेके बजा रहे होंगे। जरा अब देखिएगा रुखसती कैसे हुई। मुझे अपने आप पे भी बड़ी शर्म आई है, मैं आप लोगों को नहीं कह रही, अपने खुद को कह रही हूँ। शर्म आती है कि मेरी माँ कैसी थी और मैं कैसी थी। एक दिन मेरी वालिदा उमर रुमान रजी अल्लाह ताला अन्हा आई। इस वक्त मैं अपनी चंद सहेलियों के साथ झूला झूल रही थी। देखे जरा कर क्या रही थी, इतनी इनोसेंट झूला झूल रही थी। उनकी अम्मी आई, उन्होंने मुझे पुकारा तो मैं आई। मुझे कुछ मालूम नहीं था कि मेरे साथ इनका क्या इरादा, मतलब उन्हें कुछ पता नहीं था, वो खेल रही थी मजे से। आखिर उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर घर के दरवाजे के पास खड़ा कर दिया। मेरी सांस फूली हुई थी, मतलब भाग रही थी जैसे बच्चे भाग रहे होते हैं। थोड़ी देर में मुझे जब सुकून हुआ तो उन्होंने थोड़ा सा पानी लेकर मेरे मुंह और सर पे फेरा, फिर मुझे घर के अंदर ले आई। वहां इंसार की चंद औरतें मौजूद थीं जिन्होंने मुझे देखकर दुआ दी कि खैर बरकत और अच्छा नसीब लेकर आई हो। मेरी माँ ने मुझे इनके हवाले कर दिया, उन्होंने मेरी आराइश की यानी उनको रेडी किया। इसके बाद दिन चढ़े, अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ लाए। माँ ने मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर दिया। इस वक्त मेरी उम्र 9 बरस थी। अब जो अगला वाकया बताऊंगी इसको बड़े दिल खोल के सुनिएगा, क्योंकि हमारे जहन में आता है बच्ची थी, खेल रही थी और माँ ने ऐसा कर दिया, वो तो बड़ी परेशान होगी। आया ना एकदम जहन में? अब अगला सुनिएगा तो सब क्लियर हो जाएगा। शबे जवाफ को हजरत अस्मा बिनते यजीद रजी अल्लाह ताला अन्हा और इनकी सहेलियों ने आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को सवारा। यानी उस वक्त भी ये रिचुअल था कि दुल्हन को तैयार किया जाता था, जैसे भी उस वक्त का रिवाज था। कि हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा खुद बयान करती हैं कि मैंने आयशा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सजाया, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास बैठ गए। अब जो पहले हमारे जहन में शुबा आया था कि बच्ची थी, खेल रही थी, माँ ने तैयार करके बिठा दिया, वो तो डर गई होगी। जहन में शुबा आया ना एकदम से, अब देखिएगा कि उनका रिएक्शन क्या था। वो उनके पास बिठाया तो वो शर्माई। शर्माता कब है बंदा? जब बंदे को पता होता है, जब वो रिलैक्स होता है, जब उसे पता होता है कि वो किस लिए रेडी किया जा रहा है या वो किस रिश्ते में जा रहा है। यानी उन पे कोई जबरदस्ती थी? कोई जबरदस्ती नहीं थी, वो मेंटली प्रिपेयर्ड थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ियाफ़त के लिए दूध का एक बड़ा प्याला पेश किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सा दूध पीकर हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ बढ़ा दिया। वो शर्माने लगी। मैंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अतिया वापस ना करो। उन्होंने शर्माते शर्माते ले लिया, थोड़ा सा पिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी सहेलियों को दे। हमारे जहन में जो इमेज बनाया गया है, जो फेमिनिज्म के नाम पे जो वेस्ट ने जो इमेज बनाया, दैट इज टोटली टोटली रॉन्ग। और आप भी अगर इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं तो कुछ बच्चियां बहुत जल्दी मैच्योर हो जाती हैं, वो बहुत जल्दी बड़ी हो जाती हैं, कुछ बच्चियां बहुत लेट होती हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना इज्जत दी, खुद नहीं कहा कि ये उनकी सहेलियों को पी लो, आयशा अपनी सहेलियों को दो ना, उनको क्या दे रहे हैं रिस्पेक्ट। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा अपनी शादी के वलीमे का हाल बयान करती है। शादी तो ऐसे ही होगी, माँ ने मुंह धुलाया, बिठा दिया, दूध पिया, शादी होगी तो वो घर ले आए। अब वलीमा तो बड़ा ग्रैंड हुआ होगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वलीमा है। आज तो वलीमे के लिए पहले हमें कमेटियां डालनी पड़ती हैं, बाप को कर्जा उठाना पड़ता है, 10 लोगों को बुलाना पड़ता है, उफ उफ हो रही, और उसके बाद जब हो जाती है उसके बाद कर्जा उतारने में लग जाते हैं। तो वलीमे का हाल जरा देखिएगा। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा अपनी शादी के वलीमे का हाल बयान करती है। मेरी शादी में ऊंट और बकरियां जबा नहीं किए गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो गरीब थे,
कर सकते थे कि नहीं कर सकते थे? कर सकते थे ना, आप देखिएगा जरा, जबा ना किए गए बल्कि हजरत साद बिन उबादा रजी अल्लाह ताला अन्हों ने एक बड़े बर्तन में खाना भेजा जो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमूमन भेजा करते थे, वो ही वलीमा था। आमतौर पे जो खाना भेजा करते थे ना, वो ही भेजा, वो ही सबने खाया, जो आए थे उनको भी अगर था तो दे दिया और वलीमा हो गया। बेटा ये सब बिदात हैं जो हमने खुद बनाई हुई है, और जब हम सीरत पढ़ते हैं और जब हम इन चीजों को बेसिकली पढ़ने का मकसद ये है, हमने अपने सर पे खुद अजाब डाले हैं और इन अजाबों का कोई फायदा भी नहीं है। आपकी शादी चलेगी नहीं चलेगी, आपका मियाँ आपको खुश रखेगा या आप उसे खुश रखेंगी, क्या गारंटी है जो आप इतना पैसा खर्च कर रहे हैं? और बेहयाई कितनी होती है शादियों में। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की शादी में निकाह मेहर रुखसती करके हर रस्म इंतहाई सादगी से हुई। अगर ये मुझे बात अपनी शादी से पहले पता होती तो अल्लाह की तौफीक से मैं जरूर ऐसा करती, लेकिन ये बात आप लोगों को बताने का मकसद क्या है? आप लोगों के पास एक चांस है। हम कहते हैं ना हमें नेकी कमानी है, हम नफल पढ़ लेंगे, हम फलाना काम कर लेंगे, फलाना काम कर लेंगे, लेकिन जो ये काम है ये तो सबसे मुश्किल काम है मेरे लिहाज से, तो ये रात को तहज्जुद पढ़ने से भी ज्यादा मुश्किल काम है। क्यों? तुम लोगों को अपने नफ्स को मानना पड़ेगा। दिल तो मेरा कह रहा है कि मैं 1.5 लाख का ही लहंगा पहनूं और मैं 50,000 का ही मेकअप करवाऊं और इतना जबरदस्त मेरा फर्नीचर हो के पूरा मोहल्ला बातें करे और फलाना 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 सो ऑन द लिस्ट गोज, लेकिन मेरी माँ ने तो ऐसा नहीं किया था तो मैं ऐसा कर। मुश्किल काम है आसान? सच सच बताना बहुत मुश्किल, लेकिन जो ये काम कर लेगी, कल को मैं सोचती हूँ कि जब वो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से इंशाल्लाह जब जन्नत में जाएगी मिलेगी, वो कितनी प्राउडली बताएगी। बच्चा जब कोई अच्छा काम करता है माँ को आके नहीं कहता, मम्मी अम्मी बात सुने बात सुने बात सुने बात सुने, मैंने ये काम किया था, और वो कितनी खुश होगी। लेकिन इसके लिए सबसे पहला कदम किस पे रखना पड़ेगा? घर वालों पे। तुम सबसे पहला कदम तो अपने दिल पे अपने नफ्स पे रखना पड़ेगा, जो कि सबसे मुश्किल काम है। अब कुछ चीजें जो बहुत ज्यादा वेस्ट ने इस चीज को उछाला है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ और बहुत से प्रोपोगंडे लगाए हैं। सबसे पहला जो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी कम सन उम्र की लड़की से शादी क्यों की, ये सवाल का जवाब आपको पता होना चाहिए। शादी छोटी उम्र में होना ये कोई नई बात नहीं थी। मैंने आपको क्या बताया, अरब में जैसे बच्चे पैदा होते थे और पहले भी कुछ अरसे दौर तक पहले भी कहते नहीं थे कि बेटी पैदा हुई है इसकी शादी उससे कर देंगे, फलाने की शादी उससे कर देंगे, तो उन्होंने बच्चियों को सब पढ़ाने लिखाने का इतना रवाज नहीं था। तो जैसे ही वो मेच्योर होती थी, मेच्योर का क्या मतलब है, जैसे उन्हें हैज आता था तो उनको रुख्सत कर दिया जाता था। तो ये बहुत पहले से आ रहा है, ये कोई नया रिवाज नहीं था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। दूसरा, उनकी शादी पहले से तय हुई हुई थी किससे, जुबैर बिन मौतम बिन अदी से, मतलब कि उनके वालिदैन ने पहले से इरादा किया हुआ था। और इससे ये भी पता चलता है कि उस जमाने में अर्ली मैरिजेस कोई नई बात नहीं थी, क्योंकि जब उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्ता आया तब भी उन्होंने कोई नहीं किया कि मेरी बेटी छोटी है, उन्होंने कहा हाँ मेरा रिश्ता हुआ, अगर ना हुआ तो मैं डेफिनेटली करूंगा। तो हमें मिलता है कि इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। दूसरी बात जो बहुत बुरे तरीके से प्रेजेंट की जाती है कि नाउजुबिल्ला नाउजुबिल्ला, ये बात कहते हुए भी मुझे कुछ हो रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो शहवानी शख्स थे और औरतों से इसलिए शादी करते थे। अभी हमने क्या देखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खुद चूज किया? नहीं। एक सहाबी की बीवी ने उन्हें कहा कि मैं रिश्ता लेके जाऊं, आपने कहा, और उन्होंने ही आइडिया दिया कि अबू बकर की बेटी जो है वो कुंवारी है और हजरत सौदा बेबा है, तो दोनों में से कोई भी चूज कर ले। और फिर अल्लाह ताला ने ख्वाब में दिखलाया, यानी उन्होंने अल्लाह का हुक्म पूरा किया है। अगर आप चाहते हो, उस वक्त आपके पास पैसा भी था और आप इतने फेमस हो गए थे, एक नबी की पोजीशन थी, जो लोग मानते थे एक पोजीशन होती है, आप तो जिस मर्जी से चाहते कर देते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं थी। ये जो इशू है ही नहीं और जिसको आजकल बहुत बड़ा इशू बनाया जा रहा है, इसके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। तीसरी बात, आपकी निकाह तो 6 साल की उम्र में हुआ था लेकिन रुखसती तब हुई थी जब आप बालिग हो चुकी थी, तो इसमें कोई कबाहत है? और हमने इस बात को कितना इशू बनाया कि ये एक इतना बड़ा एक हमने सरदर्द बनाया। उसके बाद जब रुखसती हुई थी तो आप मदीना आ चुकी थी, तो उनका घर कैसा होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत बड़ा महल बनाया होगा। हम क्या करते हैं, शादी होती है ना,
रूम डिसाइड करें या पूरा, आप तो पूरे घर, आप तो रूम छोड़े ना, आप तो रूम कौन लेता है, पूरा घर होना चाहिए लड़की दे ना कराओ। देन उसको फुल फर्निश करें, बेडरूम का फर्नीचर, लाउंज का फर्नीचर, टीवी, फ्रिज, माइक्रोवेव, सब कुछ सेटल एंड करके दे माँ बाप, ठीक है। उसके बाद जो बाकी कसर है वो भी मियाँ पूरी करे, फिर वार्डरोब भरी हो जूतों से, कपड़ों से, सारी चीजों से, ऐसा है कि नहीं? और अब जरा देखिएगा कि हमारी माँ के पास क्या था। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा जिस घर में रुखसत होकर आई वो कोई बुलंदो बाला और आलिशा इमारत नहीं थी, बल्कि बनू नजार के मोहल्ले में मस्जिद नबी के चारों तरफ छोटे छोटे मोतैद हुजरों में से एक हुजरा था। हुजरे की वुस्सत कितनी थी, यानी कितना बड़ा था, 10 हाथ से ज्यादा ना था, लगाएं 10 हाथ, 1 2 तो कितना होगा, इससे बहुत छोटा, 10 हाथ से ज्यादा बड़ा वो ना था। दीवारें मिट्टी की थी, खजूर की टहनियों और पत्तों से छत बनी थी, बुलंदी इतनी थी कि आदमी खड़ा होता तो हाथ छत तक पहुंच जाता था। अल्लाह अकबर। दरवाजे में एक पट का कुवाड़ था जो मस्जिद नबी, मतलब कि एक छोटी सी खिड़की थी जो मस्जिद नबी के अंदर खुलता था, गोया मस्जिद नबी हुजरे का सहन बन गई थी, यानी खुलता था तो मस्जिद नबी आती थी, वो उसका सहन बन गई थी। ये है हुजरा। और हम अपनी डिमांड तय करें, सही बात है, बड़ी शर्म आती है। मुख्तलिफ रिवायतों से पता चलता है कि घर की कुल कायनात, अब घर में सामान क्या था, एक चारपाई, एक चटाई, छाल से बनिया हुआ एक बिस्तर, मोल्टी फोम नहीं था या फलाना फलाना फोम नहीं था, छाल से बना हुआ एक बिस्तर, एक तकिया, आटा और खजूर रखने के 2 मटके, पानी का 1 बर्तन और पानी पीने के लिए 1-2 प्याले। इसीलिए तो उनका फोकस दीन पे था। सादगी का ये हाल था कि महीनों महीनों तक घर का चूल्हा नहीं जलता था, जैसा कि आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने भांजे हजरत उर्वा से जिक्र करती हैं। भांजे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहदे मुबारक में ये हाल था कि 2-2 महीने गुजर जाते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में खाना पकाने के लिए आग नहीं जलती थी। कितनी साबिर थी हमारी माएं, 2-2 महीने गुजर जाते थे, आग नहीं जलती थी। यहाँ तो अगर 3 वक्त हमें दाल खानी पड़ जाए हम तो अपने शोर को ही खा जाए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में खाना पकाने के लिए आग नहीं जलती थी। मैंने पूछा, खाला खाला फिर आप लोग जिंदा कैसे रहती थी? आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, सिर्फ खजूर और पानी। और क्या वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कंप्लेन करती थी? सब्र और कनात का पैकर थी हमारी माँ, खजूर और पानी, खजूर और पानी। और अगर हम बहुत भी कर लें, हम 3 दिन चलो प्रैक्टिस करके देखेंगे, इस दफा ये चले आपकी एक्टिविटी करके देखें, 4th दिन तो हम अपने आप को मारना शुरू कर दें, हम इतने कंफर्ट के और लग्जरी के हिले में। और हमारे नखरे कितने, मैं ये नहीं खाती, मैं वो नहीं खाती, और वो क्या खा रही है, सिर्फ खजूर और पानी। अलबत्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद अंसारी पड़ोसी थे जिनके पास दूध पीने वाली बकरी थी। दूध क्या था, लग्जरी, उनके लिए एक लग्जरी था, दूध पीने वाली बकरी थी। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ भी इनका दूध तोहफे के तौर पर पहुंचाया करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें भी पिलवा दिया करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, कभी 3 दिन मुसलसल ऐसे नहीं गुजरे थे कि हम खाने से सेर हों, कोई 3 दिन ऐसे नहीं गुजरे थे कि उन्होंने कंटिन्यूसली खाना खाया। हम तो 3 वक्त ना खाएं तो हमें ऐसे लगता है कमजोरी होगी हमें। और फिर कितने कितने फतवे, कितनी कितनी बातें हम अपने बापों को, भाइयों को और शोहरों को देते थे। और इस पे भी कितनी वो पुरखलूस थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कि हमेशा मुस्कुराती रहती थी, उनका सपोर्ट सिस्टम बनी रही थी। सबसे अच्छी बीवी कौन सी होती है, जो सबसे प्यारी लगती है, कौन सी होती है, नरगिस बताएगी, सबसे अच्छी बीवी कौन होती है? हाँ, जो मियाँ की फरमा बरदार होती है, खिदमत गुजार होती है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 9 बरस के तवील रफाकत में कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी हुक्म की मुखालफत नहीं की, कभी भी उनकी किसी हुक्म की मुखालफत नहीं की। 9 बरस तक उन्होंने कभी किसी हुक्म के बारे में नहीं, तो जब ऐसी बीवी हो तो शोर चाहेगा ना कि वहां भी मेरे साथ हो। और कभी कोई ऐसी बात नहीं की थी जो उन्हें नागवार गुजरे, और अगर कोई बात ऐसी उन्हें लगती थी फौरन वो तर्क करती थी कि मेरे मियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छी नहीं लगी।
घर में गरचे फातिमा मौजूद थी, लेकिन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा आपकी खिदमत खुद अपने हाथों से अंजाम देती थी, आपकी राहत का पूरा ख्याल रखती थी, आटा खुद पीसती थी, खुद गूंथती थी, खाना खुद पकाती थी, बिस्तर अपने हाथ से बिछाती थी, वुजू का पानी खुद ला कर रखती थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर में अपने हाथ से कंघी करती थी, आपके कपड़े अपने हाथ से धोती थी, सोते वक्त मसवाक और पानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरहाने रखती थी, मसवाक को सफाई के गर्ज से धो दिया करती थी, घर की नजाफत का अहतमाम खुद करती थी, कभी कभी आपके लिए कपड़े बुनती थी और आपके मवेशियों के लिए चारा लाती थी। इबादत गुजार वो कितनी थी। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा एक आबिदा और जाहिदा खातून थी, बकसरत नमाजें पढ़ती थी, रोजे रखती थी, मुख्तलिफ अनवा में इबादात में अपने औकात बसर करती थी। कासिम बिन अब्दुल रहमान अपनी फुप्पी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में बयान करते हैं कि जब मैं उम्मातुल मोमिनीन के घरों की तरफ जाता तो सबसे पहले अपनी फुप्पी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मिलता और उन्हें सलाम करता। एक रोज मिलने के लिए गया तो उन्हें नमाज पढ़ता हुआ पाया। वो इस आयत की तिलावत कर रही थी और रो रही थी, बस अल्लाह ताला ने हम पर बड़ा एहसान किया और हम तेज और तंद गर्म और हवाओं के अजाब से बचा लिया। मैंने खड़े होकर इंतजार किया लेकिन तवील इंतजार तक थक गया और बाज जरूरतों के लिए बाजार चला गया। रोटा तब भी वो नमाज ही पढ़ रही थी और रोए जा रही। वो हकीकतन नमाज का मतलब जानती थी, वो हकीकतन अल्लाह से मुलाकात का मतलब जानती थी। हमारी तरह सिर्फ सर से उतारने के लिए इबादत नहीं करते थे, वो अल्लाह से बातें करते थे, अल्लाह की बातों को समझते थे। अब्दुल्ला बिन अबू मूसा बयान करते हैं कि मुझे मुदरिक किया इब्ने मुदरिक ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास कुछ मसाइल पूछने के लिए भेजा। जब मैं वहां पहुंचा तो चाश की नमाज पढ़ रही थी। मैंने कहा मैं इंतजार करता हूँ यहाँ तक कि वह नमाज से फारिग हो जाए। लोगों ने कहा तुम्हें लंबा इंतजार करना पड़ेगा, इसलिए कि वो लंबा रुकू और लंबा सजदा करती हैं। अल्लाह अकबर, यानी वो इतनी लंबी नमाज पढ़ती थी, इतना लंबा रुकू और सजदा करती थी कि लोगों ने पहले कर दिया कि इंतजार करना तो करो लेकिन तुम्हें लंबा इंतजार करना पड़ेगा। ये तो नहीं होगा कि हम कहें कि 2 मिनट में नमाज पढ़ के आती, दुनिया के कामों के लिए हमारे पास कितना टाइम है, नमाज कितनी देर में पढ़ के आती हूँ, 2 मिनट, 2 मिनट देना मैं आती हूँ, 2 मिनट, सिर्फ 2 मिनट्स। तो प्रायोरिटी हमने किस चीज को दे रखी है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा इस कदर सफी और फयाज थी कि जो भी माल इनके पास आता इसे फुकरा और मसाकीन में तकसीम कर देती और अपने पास कुछ भी नहीं रखती। उर्वा बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं हजरत माविया बिन अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक बार 1 लाख दिरहम भेजे। 1 लाख दिरहम उस वक्त सोचें जरा भेजे। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इसी वक्त वो तकसीम कर दिया और अपने लिए कुछ भी ना बचाया। बांदी हजरत बरीरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा आप रोजे से हैं, अगर 1 दिरहम का गोश्त मंगा ले तो कितना अच्छा होता। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा अगर तुमने पहले याद दिलाया होता तो गोश्त मंगा लेती, असल में इफ्तार के वक्त घर में पानी खजूर के सिवा और कुछ ना। घर में कुछ नहीं है, पानी और खजूर है और सखी इतनी है सब कुछ बांट दिया। जब मेड ने कहा कि गोश्त निकाल के क्यों, याद ही नहीं रहा। याद कब नहीं रहता, जब अपनी जात प्रायोरिटी नहीं होती। लेकिन आज तो हम सबसे पहले सोचते हैं कि हाँ मेरे पास पैसे बचे कि नहीं बचे, अब मेरे बच्चे के लिए है कि नहीं है, फलाने के लिए है कि नहीं, हाँ अब कुछ बच गया तो अल्लाह के नाम पे मैं दे। तो फिर कैसे ना हो उन लोगों के दर्जे और हम इतने जलीलो ख्वार आज क्यों ना हो। इतनी सखी थी हमारी माँ। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपना एक एक घर अमीर माविया को 1,80,000 में फरोख्त किया। अपना घर कितने में फरोख्त किया, 1,80,000 में फरोख्त किया। जब माल इनके पास लाया गया तो अपनी जगह से ना उठी यहाँ तक के सारा माल गरीबों और मस्कीनों में तकसीम कर। मुझे अपना पता कैसे लग रहा है, इतना छोटा सा और इतना लालची, इतना लालची कि मैं तो सबसे पहले कहती हूँ मेरे कपड़े, मेरे जूते, मेरी फलां, मेरी लुक एंड मेरी एंड एवरीथिंग, और वो मेरी माँ तो कैसी, अपना घर फरोख्त कर दिया और उठी नहीं थी और सब तकसीम कर दिया। अपने लिए क्यों नहीं रखा, क्योंकि उनको यकीन था कि जो आगे मिलना है वो हमेशा रहने वाला है। और हिजाब और सतर उनका कैसा था,
ये तो कहने की बात ही नहीं है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने पूरी जिंदगी सत्रो हिजाब की बहुत ज्यादा सख्ती से उन्होंने उसको कायम रखा। बेहिजाबी से इन्हें शदीद नफरत थी। बयान करती हैं कि पर्दे का हुक्म नाजिल होने के बाद मेरे पास हजरत अबुल कैस रजी अल्लाह ताला अन्हो के भाई हजरत अफला रजी अल्लाह ताला अन्हो आए। मैंने उन्हें अंदर आने की इजाजत ना दी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए तो मैंने इनसे दरियाफ्त किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफला तुम्हारे रजाई चचाएं यानी महरम है तुम्हारे। इनके भाई हजरत अबुल कैस रजी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी ने दूध पिलाया था, उन्हें इजाजत दे दो आने की। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जिंदों से क्या फौत शुदा अशखास तक से पर्दा करती थी। बयान करती हैं, मैं अपने हुजरे में जब तक इसमें मेरे शौहर और वालिद दफन थे आम कपड़ों में फिरती रहती थी। शौहर कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वालिद कौन? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो। जब उनके हुजरे में दफन थे ना, वहीं पे उनकी वफात हुई थी। दफन थे तो आम कपड़ों में फिरती थी, लेकिन जब इसमें हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो दफन कर दिए गए तो इनसे शर्मो हया की वजह से मैं पूरे पर्दे के साथ, इस वक्त मेरे पास लफ्ज नहीं है कुछ भी कहने के लिए। तो क्या हमने अभी तक पढ़ा है? जितना इतनी छोटी सी थी, सब कुछ करती थी और ऐसी थी, तो क्या इल्मी तौर पे कम थी? नहीं। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा एक अजीम इल्मी मकाम की हामिल थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत और इनकी अपनी बला की जहानत एक्सट्रीम जहीन थी। जो बात एक दफा सुन लेती थी उन्हें याद रहती थी। उसने उनको आलिमा बना दिया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद वो सहाबा कराम के लिए एक इल्मी सरचश्मे की हैसियत रखती थी। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी तादाद में अहदीस रिवायत की, जिनकी तादाद 2000 से ज्यादा है। सहाबा कराम को जब शरीयत का कोई मसला दरपेश आता तो वो आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की जानिब रजू करते और इसका तसल्ली बख्श जवाब जो है वो उनसे पाते। हजरत अबू मूसा अशरी रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, हम सहाबा कराम को जब भी किसी हदीस के बारे में शुबा होता हम आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से दरियाफ्त करते और इनसे हम तसल्ली बख्श जवाब पाते। उर्वा बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, मैंने किताब व सुन्नत और शेर व फराइज का आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से ज्यादा किसी को इल्म रखने वाला ना पाया था। वाक्य इफ्क जो हम सब जिससे हम जानते हैं कि गजवाए बनू मुस्तलिक से जब वापसी पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफले के साथ आ रहे थे तो यह रफाए हाजत के लिए गीन का हार खो गया और उसको ढूंढने में मगन हो गई। जब वापस आई तो काफला निकल चुका था। इतनी इंटेलिजेंट थी, वहीं पे बैठ गई कि मुझे ढूंढते ढूंढते वापस आ जाएंगे। तो थोड़ी देर बाद उन्होंने देखा कि हजरत सुहबान बिन मौतल रजी अल्लाह ताला अन्हो जो पीछे से सामान कलेक्ट करते करते आ रहे थे तो वो आए और आपसे आपके पास आके उन्होंने कहा, इन लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो एकदम से उठ गई और उनके साथ चली गई। तो उनपे एक बहुत बड़ी तोहमत लगाई थी बहुत बड़े मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबई ने। और इतनी मासूम थी कि 1 महीने तक जाते ही बीमार हो गई, उनको पता नहीं चला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रंजीदा थे क्योंकि जब लोग आपको बाहर से नहीं तोड़ सकते ना, फिजिकली वो आपको अंदर से तोड़ना शुरू कर देते हैं, मेंटल अटैक शुरू कर देते हैं। और जब उन्हें पता चला, उन्होंने कहा मैं अपने वालिदैन के पास जाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कभी भी उनके बगैर नहीं रहते थे, उन्होंने कहा चले जाओ। और जब वो चली गई उन्हें सारा मामला पता चल गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास आए और उन्हें कहा कि अगर कोई गलती हो गई है तो इकरार कर लो, अल्लाह तुम्हें माफ कर देगा, और अगर नहीं हुई तो अल्लाह तुम्हारे लिए कोई बेहतर रास्ता बनाएगा। तो बहुत रो पड़ी, अपने वालिद को कहा जवाब दे, वालिदा को कहा कुछ नहीं। तो उन्होंने क्या जवाब दिया, गौर से सुनिएगा। अगर मैं इकरार कर लूं, हालांकि अल्लाह खूब जानता है मैं बिल्कुल बेगुनाह हूं, तो इस इल्जाम के सही होने में कोई शक ना रह जाएगा। और अगर इनकार करूं, हालांकि अल्लाह खूब जानता है कि मैं बिल्कुल बेगुनाह हूं, तो लोग कब बावर करेंगे। मेरी हालत इस वक्त यूसुफ अलैहि सलाम के वालिद की तरह है जिन्होंने कहा था, फसबरुन जमील, सबर ही बेहतर है, और तुम लोग जो कुछ कहते हो इस पर अल्लाह की मदद मतलूब है। और कितनी पाक थी, कितनी करीब थी अल्लाह के, उसी वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही होती है और उनकी बेगुनाही जाहिर हो जाती है। जब आप बेगुनाह हैं और अल्लाह के करीब हैं तो पूरी दुनिया चाह के भी आप पे तोहमत नहीं लगा सकती। और जब ये हो गया तो उनकी वालिदा ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा करो। तो उन्होंने क्या कहा,
मैं उस रब का शुक्र अदा करती हूँ जिसने मेरी बेगुनाही जाहिर कर दी। कैरेक्टर की बहुत स्ट्रॉन्ग थी। जिसने कुछ नहीं किया होता क्या वो डरता है? और मदद किसे मांगी है? ना एक को पुकारा, ना दूसरे को पुकारा, ना का फलाना बंदा किस का अल्लाह, मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ और उन्हीं के हुजरे में हुआ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत खराब रहना शुरू हो गई तो वो दिल आजारी नहीं करते थे, लेकिन वो चाहते थे कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जाएं। तो तमाम बीवियों ने इजाज़त दे दी, वो उनके हुजरे में आ गए और आखिरी आयाम उन्होंने वहीं पे गुजारे। उसके बाद वो फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे घर में मेरी बारी के दिन मेरे सीने से टेक लगाते हुए वफात। इतना बड़ा मकाम है हमारी माँ का। ये वाकया 12 रबीउल अव्वल सन 11 हिजरी को पेश आया। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 63 साल थी और हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र कितनी थी? 18 साल सिर्फ। और कितने अरसा वो जिंदा रही? वो 50 साल तक जिंदा रही। 50 ईयर्स उनकी एज थी जब उनकी डेथ हुई। तो 50 में से 18 माइनस करें, इतने साल उन्होंने अलहदा अपने आप को संभाल के दीन की खिदमत करते हुए गुजारे। इतना सख्त दौर गुजारा होगा ये अल्लाह ही जानता है, लेकिन दीन की खिदमत जारी रखी। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद तकरीबन 50 साल तक जिंदा रहीं। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शरीयत के बहुत सारे अहकाम और मसाइल याद किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद लोगों ने हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बकसरत शरीयत के अहकाम और आदाब सीखे, उन्हें लोगों तक पहुँचाया, यहाँ तक के ये कहा जाने लगा कि 1/4 अहकाम हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने आगे हमें सिखाए हैं। हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिलाफत का आखिरी जमाना था कि आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा चंद रोज बीमार रहीं और उसके बाद दारे फानी से कूच कर गईं। जब बीमार थी तो उन्होंने पहले ही वसीयत कर दी थी कि मुझे अजवाज मुतहरात के साथ जन्नतुल बकी में दफन करना। नेज़ उन्होंने वसीयत की कि इनका जनाजे के साथ आग न लेके जाई जाए, लाश के नीचे सुर्ख चादर न डाली जाए और नमाज जनाजा हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पढ़ाएं। बीमारी की हालत में जो भी आता था आपका अहवाल पूछता था, आप इससे यही कहती थी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। जो लोग अयादत को आते बिशारत देते फरमाते और वो कहती, ए काश में कोई ईंट होती, ए काश में कोई पत्थर होती। कौन कह रही है जिसने पूरी जिंदगी इस्लाम की खातिर वक्फ कर दी और इतना डर था, काश में ईंट होती, काश में पत्थर होती और मुझसे हिसाब ना होता, तो हमारा हिसाब किताब का क्या हाल होगा। 17 रमजानुल मुबारक 58 हिजरी को मदीना मुनवरा में आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हो गया। इस वक्त इनकी उम्र 67 साल की थी। लोगों ने इतना रोए, कहते हैं इतना रोए कि पूरा मदीना आहो बका से भर गया। नमाज जनाजा हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पढ़ाई और नमाज इशा के बाद रात में उनको दफन कर दिया गया। रात इस कदर तारीख थी कि लोगों को तेल में कपड़े डालकर चिराग जलाने पड़े। खानदान अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो में से 5 लोगों ने हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कब्र में उतारा। उर्वा बिन जुबैर, अब्दुल्ला बिन जुबैर, कासिम बिन मोहम्मद बिन अबू बकर, अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन अबू बकर, अब्दुल्ला बिन अब्दुल रहमान बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़्बे वसीयत जन्नतुल बकी में इनको दफन किया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हमारी माँ अपने खालिक हकीकी से जा मिली। कौन थी आयशा? तू है खातून जन्नत की माँ आयशा, कोई दुनिया में तुझसा कहाँ आयशा। तेरी पाकीज़गी और तकद्दुस का है गवाह खालिके दो जहाँ आयशा। सूराए नूर में जिसका है तस्करा है इसी नूर की कहकशां आयशा। कितना आका और सदीक में प्यार है तुझे, कितना आका और सदीक में प्यार है इसी प्यार की दास्तां आयशा। रब ने कुरान में खुद बताया हमें, अब सभी मोमिनों की है माँ आयशा। ये थी सीरत हमारी माँ हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की। अल्लाह सुबहान ताला हमें तौफीक दे
कि हम भी अपनी माँ की तरह हो जाएं। अल्लाह हमें तौफीक दे कि हमें भी अपनी आखिरत की वैसे ही फिक्र लग जाए जैसे हमारी माँ को थी। दुनिया हमारे लिए लीस्ट प्रायोरिटी बन जाए और सादगी हमारे अंदर कूट कूट कर भर जाए, और हम ऐसी बन जाएं जो अपने वालिदैन, अपने भाई, अपने बाप, अपने शोहरों के दिल का सुकून हो, ना कि उनके लिए आजमाइश हो। अल्लाह सुबहान तआला आप से मुझसे राजी हो। पढ़ाने में, सुनने में, कोई पढ़ने में मेरे से कोई गलती हुई, अल्लाह सुबहान तआला मेरी पकड़ ना करे। अल्लाह सुबहान तआला हम सबको अपनी माओ जैसा बना दे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।